हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों स्वागत है आपका इस मेरे नए यूट्यूब चैनल पर। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर आपने पहले विजिट किया है तो प्लीज़ एक लाइक करके और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आप सबसे पहले वीडियो आने का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले। अगर दोस्तों देखो अगर आपने यूट्यूब पर कोई सा सॉन्ग के लिए यानी कि कोई सी रिंगटोन देख रखी है, ठीक है, यानी कि लव है, ठीक है, लव रिंगटोन है आपने देख रखी है, तो आप उनको डाउनलोड चाहते हो, डाउनलोड करने के लिए गैलरीज के अंदर तो कैसे करोगे आज की वीडियो में आपको ही जानने वाले हैं। तो देखो दोस्तों होता क्या है, अभी आपने जो रिंगटोन पसंद कर रखी है, ठीक है, ये फर्स्ट में आ रही है स्क्रीन पर, अब इनको आप प्ले करोगे, ठीक है, सुन लो। अब इसी रिंगटोन का डाउनलोड कैसे करोगे यूट्यूब की रिंगटोन को लिए, तो यहाँ स्क्रॉल करोगे दोस्तों, ऑप्शन देखा डाउनलोड का, सिंपली यहीं पे टैप करोगे। अब जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड क्वालिटी का। यहाँ आपसे कह रहा है फॉर हाई क्वालिटी अनलिमिटेड डाउनलोड, तो आपको यहाँ पर फ्री अनलिमिटेड डाउनलोड तभी मिलेगा करने के लिए जब यहाँ फ्री 1 मंथ के लिए रिचार्ज करोगे, चार्ज देना पड़ेगा आपके लिए तो कर पाओगे। तो फ्री मीडियम पर करके डाउनलोड करना, क्लिक अब करना व्यू वाले में क्लिक। तो अभी आप देखिए फ्री में एडिशन फर्स्ट में रिंगटोन मेरी डाउनलोड हो चुकी है गाइस, तो इसको आप प्ले करके सुन सकते हो, अपने गैलरी के अंदर आ चुकी है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो, अच्छी तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के बाद। थैंक फॉर वॉचिंग।